Hi guys, in this video today we are going to talk about a very famous Indian writer, author, and his name was Girish Karnad. Okay, his complete name was Girish Raghunath Karnad. Girish Karnad was an Indian actor, film director, Kannad writer, playwright and a Rhodes scholar. Girish Karnad jo hai, he belonged to a Brahmin family. And from his childhood he was quite intelligent, okay, student, and he went to Oxford University through this Rhodes Scholarship. Ab ye Rhodes Scholar kya cheez hai? The Rhodes Scholarship is an international postgraduate award for students to study at the University of Oxford. So ye scholarship hai ek jiske through Oxford University mein, University of Oxford mein aap pad sakte ho, theek hai. So he qualified this exam and scholarship and ultimately he went to Oxford. His first play was Yayati. Alright, this is very important. His first play was Yayati. The awards that he received were Padma Shri in 1974, Padma Bhushan in 1992, Janpith Award in 1999. Okay, Karnad was also a part of the Theatre of Roots. This is important. Theatre of Roots ke ye member the movement, which became popular in 1960s and 1970s. Now, Theatre of Roots jo hai, it was a theatre group obviously, jo historical events ko lekar theatre mein प्लेस करते थे. अर्लियर व्हाट यूज़ टू हैपन इज़ कि इंडिया में जो प्लेज थिएटर में दिखाया जाता था, दे मोस्टली यूज़ टू बिलोंग टू द यूरोपियन नेशन. मतलब वहाँ के जो प्लेस होते थे, शेक्सपियर, मोस्टली शेक्सपियर के प्लेज ही दिखाए जाते थे. सो गिरीश कर्नाड एंड दिस थिएटर ग्रुप जो है, थिएटर ऑफ रूट्स, ये लोग क्या है, इन लोगों ने इंडियन माइथोलॉजिकल इवेंट्स या स्टोरीज को लेकर प्लेस जो है उनको दिखाया थिएटर में. सो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. दिस वॉज अ थिएटर ऑफ रूट्स. सो बेसिकली ही ब्रॉट दैट इंडियनाइजेशन इन दिस थिएटर थिंग. ओके, हयवदना जो है, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट स्टोरी, नॉवेल और प्ले. इट्स अ प्ले. तो इसमें ये मोस्टली द क्वेश्चन आस्क फ्रॉम दिस प्ले ओनली. ओरिजिनली और ओरिजिनल टेक्स्ट इज इन कन्नड. तो कन्नड़ लैंग्वेज में ओरिजिनल टेक्स्ट है. कर्नाड हिमसेल्फ ट्रांसलेटेड इन इंग्लिश इन द अर्ली 1970s. सो ही हिमसेल्फ ट्रांसलेटेड इन इंग्लिश ईयर 1970 या 71 में. फाइन. फर्स्ट स्टेज प्रीमियर टुक प्लेस इन 1972. इट इज़ अ प्ले इन टू एक्ट्स एंड इज इंस्पायर्ड बाय द नोवेला द ट्रांसपोज्ड हेड्स. सो द ट्रांसपोज्ड हेड जो एक नोवेला है उस पर ये बेस्ड है, ठीक है. तो इट हैज़ बीन इंस्पायर्ड बाय दिस द ट्रांसपोज्ड हेड्स ऑफ द 20th सेंचुरी जर्मन नॉवेलिस्ट एंड शॉर्ट स्टोरी राइटर थॉमस मैन. तो थॉमस मैन ने जो द ट्रांसपोज्ड हेड्स लिखे हैं उसके ऊपर ये हयावदना बेस्ड है. Okay, and he, this Thomas Mann was a German novelist. Thomas Mann got inspiration from an old Sanskrit collection of stories, Katha Sarita Sagar. Okay, तो ये Katha Sarita Sagar जो है, it was an in Sanskrit collection of stories. इसी से he got the inspiration, Thomas Mann got the inspiration, and Thomas Mann से इनको inspiration मिला कर्नाड को. Kannad's other plays that focus on similar themes include Yayati and Tughlaq. तो और जो दो plays उन्होंने लिखे हैं, which is almost inspired by या same theme पे जो based है हयवदना से, वो है Yayati and Tughlaq. हयवदना is a tragic comedy. तो it's a tragic comedy. The play setting is city of Dharmapura. तो धर्मपुरा में प्ले की पूरी सेटिंग है. फाइन. सो द प्ले टेक्स प्लेस इन द सिटी ऑफ धर्मपुरा. इट्स ऑब्वियसली नॉट अ रियल सिटी. ओके, देन
Bhagwat is the commentator to all the actions which the characters perform. So Bhagwat is the narrator and the commentator to all the actions. जो जितने भी actions हो रहे हैं, Bhagwat is the one who is talking about it and is commenting about it. Fine. Then Hayavadana is a story of two men. दो लोगों की कहानी है. एक का नाम है देवदत्त and he is the intellect one. देवदत्त intellect one and कपिल the body. दो लोग हैं, एक बहुत इंटेलिजेंट इंसान है और ही सिंबलाइजेस इंटेलिजेंस एंड इंटेलेक्ट विच इज़ देवदत्त एंड द अदर वन इज़ कपिल जो रिप्रेजेंट करता है गुड लुकिंग बॉडी को. फाइन. हु आर इन लव विद वन वुमेन नेम्ड पद्मिनी. नाउ बोथ दीज मैन आर इन लव विद पद्मिनी. ओके. देन देवदत्त मैरीज पद्मिनी. सो अल्टीमेटली हु मैरीज पद्मिनी? इट्स देवदत्त. द टू फ्रेंड्स किल देमसेल्व्स. आगे चल के हमें कहानी में पता चलती है कि वी गेट टू नो दैट देवदत्त एंड ये जो कपिल है दे बोथ किल ईच अदर सो दे डाई ऑब्वियसली. नाउ द टैंगल्ड रिलेशनशिप कम्स ऑन द सीन व्हेन पद्मिनी ट्रांसपोजेस देयर हेड्स. कहानी में ट्विस्ट या फिर आप कह सकते हैं जो इम्पॉर्टेंट सीन वो है व्हेन पद्मिनी ये क्या करती है ट्रांसपोजेस द हेड्स यानी कि एक का सिर दूसरे की बॉडी में दूसरे का सिर उस फर्स्ट वाले की बॉडी में. ओके. शी प्लेसेस देवदत्त्स हेड ऑन कपिल्स बॉडी एंड कपिल्स हेड ऑन देवदत्त्स बॉडी. द प्ले बिगिंस विद द इन्वोकेशन टू लॉर्ड गणेशा. कुछ और इन्फॉर्मेशन मैं दे रही हूँ इस स्टोरी के बारे में. फर्स्टली द प्ले बिगिंस विद द इन्वोकेशन यानी कि लॉर्ड गणेशा को बुलाया मतलब प्रेयर किया जा रहा है उनको एड्रेस किया जा रहा है. फाइन. द नरेटर इज भागवत हु सिंग्स द वर्सेस फॉर द सक्सेस ऑफ द प्ले. द किंग ऑफ धर्मपुरा इज किंग धर्मशील. धर्मशील इज द नेम ऑफ द किंग ऑफ धर्मपुरा. देवदत्त इज द सन ऑफ ब्राह्मण विद्यासागर. देवदत्त जो इंटेलिजेंट इंसान है ही इज सन ऑफ ब्राह्मण विद्यासागर. कपिल इज द सन ऑफ आयरन स्मिथ लोहिता. अब कपिल जो है ही इज द सन ऑफ अ लोहार. ठीक है. एंड हैज़ अ डेयरिंग पर्सनैलिटी. हयवदना इज अ बींग विद द हेड ऑफ अ हॉर्स एंड द बॉडी ऑफ अ मैन. अब हयवदना जिसके ऊपर कहानी का नाम दिया गया है ही हैज़ द हेड ऑफ अ हॉर्स उसका जो सिर है वो घोड़े की तरह है एंड बॉडी इज ऑफ अ मैन. अब हयवदना की क्या कहानी है वो हम जानेंगे इसमें. स्टोरी ऑफ हयवदना. अ प्रिंसेस ऑफ कर्नाटक जो थी शी वॉज अबाउट टू मैरी. ओके. सो प्रिंसेस ऑफ कर्नाटक रिजेक्टेड हैंडसम मैन फ्रॉम अफ्रीका पर्जिया एंड चाइना. तो अफ्रीका पर्जिया चाइना से लोग आए थे प्रिंसेस ऑफ कर्नाटक से शादी करने के लिए बट शी रिजेक्टेड दिस मैन. अल्टीमेटली प्रिंस फ्रॉम अरब कम्स ऑन हिज वाइट स्टैलियन या हॉर्स. प्रिंसेस फेंट्स. तो प्रिंस ऑफ अरब जो है वो आते अपने घोड़े के ऊपर सवार होके उसको देखकर प्रिंसेस बेहोश हो जाती है. फाइन. प्रिंसेस वेक्स अप एंड सेज शी लव्स द स्टैलियन. तो प्रिंसेस सेज दैट उसको वो घोड़ा ज़्यादा पसंद आया. फाइन. प्रिंसेस लिव्स विद दिस हॉर्स फॉर 15 ईयर्स. तो अल्टीमेटली वो प्रिंस चला जाता है एंड द हॉर्स स्टेज विद द प्रिंसेस एंड दे लिव टुगेदर फॉर 15 ईयर्स. Ultimately, after 15 years, the horse turns into a celestial body or being. All of a sudden, ये celestial being की तरह change हो जाता है which is Gandharv. Okay, Gandharv. तो Gandharv के form में ही changes. Gandharv was under the curse of Kuber. Kuber भगवान ने Gandharv को curse दिया था. He asked the princess to come and live in heaven. The princess denies. A Gandhar जो है he asks the princess to come with him and live in heaven. Heaven में जाके रहने के लिए बोलता है but princess denies. Then Gandhar curses the princess and makes her a horse. फिर Gandhar ने उसको curse दिया and the princess turns into a horse. अब ये horse में change हो जाती है. अब इन दोनों का जो बच्चा होता है Gandhar and princess the child born to them is Hayavadana. इन्हीं का बेटा है Hayavadana.
हयवदना आस्क फॉर द सोल्यूशन टू हिज प्रॉब्लम फ्रॉम भागवत. अब हयवदना की क्या प्रॉब्लम है? दैट ही हैज़ द हेड ऑफ अ हॉर्स एंड बॉडी ऑफ अ मैन. ना भागवत से ये हेल्प मांगता है हयवदना. भागवत आस्क हिम टू विजिट द काली टेम्पल एट चित्रकूट. अब काली टेम्पल में जाने की सलाह देता है भागवत. ओके फिर हयवदना ऑफर्ड इज हेड टू गॉडेस काली हु केम बिफोर हिम एंड मेक हिम अ कम्प्लीट हॉर्स. तो ऑब्वियसली ये जाता है काली टेम्पल में एंड गॉडेस काली ने उसको कम्प्लीट हॉर्स बना दिया. ठीक है. फिर इवन दो हयवदना बिकम्स अ कम्प्लीट हॉर्स येट ही हैज़ द ह्यूमन वॉइस. अब भी एक दिक्कत है कि इवन दो अब ये घोड़ा बन चुका है लेकिन इसकी आवाज़ अभी भी ह्यूमन वॉइस है. ही सिंग्स द नेशनल एंथम इन द होप ऑफ लूजिंग ह्यूमन वॉइस. तो लास्ट में प्ले के लास्ट में बेसिकली दिखाया जाता है दैट ही सिंग्स नेशनल एंथम इन द होप ऑफ लूजिंग हिज ह्यूमन वॉइस. नेक्स्ट प्ले इज जयति जो गिरीश कर्नाड की पहली प्ले. दिस इज द फर्स्ट प्ले. ओके दिस वॉज गिरीश कर्नाड्स फर्स्ट प्ले एंड वॉज रिटन इन 1960. दिस वॉज द ईयर वेन ही रोड दिस जयति. इट इज़ बेस्ड ऑन एन एपिसोड इन द महाभारत वेर जयति वन ऑफ द एंसेस्टर्स ऑफ द पांडवास इज गिवन द कर्स ऑफ प्री मच्योर ओल्ड एज बाय हिज फादर इन लॉ शुक्राचार्य हु वॉज वेरी एंग्री एट जयति फॉर बींग अनफेथफुल टू हिज वाइफ. तो दिस इज़ द बेसिक स्टोरी ऑफ ययति. ययति में ये है कि फर्स्टली ययति इज़ एन एंसेस्टर ऑफ पांडवास. एंसेस्टर ऑफ पांडवास महाभारत में हमने पांडव्स के बारे में पढ़ा है. सो ययति जो है ययति इज़ एन एंसेस्टर ऑफ पांडवास. अब ययति को एक कर्ज दिया था उसी के फादर इन लॉ ने जिनका नाम था शुक्राचार्य जो ययति के ऊपर बहुत नाराज बिकॉज उन्होंने देखा कि ययति इज़ अनफेथफुल टू हिज़ वाइफ यानी शुक्राचार्य की बेटी को ऑब्वियसली ययति ने शादी की एंड उसी को धोखा दे रहा था. फाइन द प्ले स्टार्ट्स व्हेन ययति इज़ मैरिड टू देवयानी. सो ययति मैरीज देवयानी हु इज़ द डॉटर ऑफ डेमन्स गुरु शुक्राचार्य. शुक्राचार्य कौन थे? डेमन्स के गुरु थे. अब शर्मिष्ठा एक और है लड़की हु वॉज द डॉटर ऑफ डेमन किंग वृषपर्व. अब डेमन के जो राजा थे डेमन्स के राक्षसों के जो राजा थे वृषपर्व उनकी बेटी है शर्मिष्ठा और दानवों के जो गुरु है शुक्राचार्य उनकी बेटी है देवयानी. तो शर्मिष्ठा हु वॉज द डॉटर ऑफ डेमन किंग वृषपर्व इज शोन एज हर स्लेव. शर्मिष्ठा को देवयानी ने अपना यू नो शी मेड हर स्लेव. ओके शर्मिष्ठा वॉज स्लेव ऑफ देवयानी. नाउ ययति वॉज कैरीड अवे टू फाइंड द मिजरेबल प्लाइट ऑफ शर्मिष्ठा अ प्रिंसेस हु सीक्रेटली मैरिड हर इन स्पाइट ऑफ वार्निंग ऑफ हिज फादर इन लॉ. तो ययति ने चुपके से शर्मिष्ठा से शादी कर ली इवन दो फादर इन लॉ ने मना किया था दैट ही शुड नेवर लेट शर्मिष्ठा शेयर हिज बेड. तो दिस वॉज द वार्निंग गिवन बाय हिज फादर इन लॉ. शुक्राचार्य लेटर केम टू नो दिस व्हेन ही थ्रो हिज कर्स ऑन ययति टू बिकम एन ओल्ड मैन. अब शुक्राचार्य ने जो है ययति को कर्स दिया टू बिकम एन ओल्ड मैन. तो बड़े यंग एज में ही बिकेम एन ओल्ड मैन. शुक्राचार्य ऑल्सो सेट दैट कंसेशन ही कुड गिव वॉज दैट ययति विल बी फ्री इफ ही गिव्स हिज ओल्ड एज टू समवन एंड टेक यूथ फ्रॉम इट. तो एक उनको कंसेशन दी कि अगर वो अपनी ओल्ड एज किसी और यंग लड़के को दे देता है और वो यंग लड़का अपनी जो यूथ है वो अगर दे दे ययति को तो ही ये कर्ज ख़त्म हो सकता है. ओके सो ययति सनपुरु हु वॉज सपोज टू लेंड हिज यूथ टू ययति इज कास्ट इन कर्नाड्स वर्जन ऑफ ययति. अब पुरु जो है ही इज सन ऑफ ययति. अब यही एक बच्चा है जो अपनी यूथ दे सकता है ययति को और इसी को मेंशन किया है कर्नाड्स वर्जन ऑफ ययति. तो यहाँ से कहानी शुरू होती है जिसमें एक लड़के से उसके पापा जो है वो अपने बेटे से उसकी यूथ मांगता है. ठीक है.
Puru is an angry and ambitious man trying to come to terms with the situation he has been dragged into. At the end of the novel, Yayati hands over responsibility for government to Puru with his blessing and seeks to retire to a life in the forest with Devyani and Sharmishtam. But ultimately, end mein ye hota hai that Yayati apne do wives ko lekar, Devyani and Sharmishtha ko lekar jungle chala jata hai, and jo bhi raj मतलब गवर्नमेंट का जो भी काम है ही गिव्स इट टू पुरु. फाइन. द लास्ट स्टोरी इज ऑफ तुगलक. ओके, तुगलक इज ऑल्सो अ प्ले रिटन बाय गिरीश कर्नाड. तुगलक इज अ 1964 इंडियन कन्नड़ लैंग्वेज प्ले रिटन बाय गिरीश कर्नाड. द 13th सीन प्ले इज सेट ड्यूरिंग द रेन ऑफ मोहम्मद बिन तुगलक. ओके, इट वॉज स्टेज्ड एट पुराना किला दिल्ली इन 1972. The play concerns the loneliness of leadership. The central character Sultan Tughlaq is the complex character who has both the elements of good as well as evil. तो ये play जो है ये first stage किया गया था पुराना किला दिल्ली में 1972 में. ये 13 scene play है और ये based है आपके मोहम्मद बिन तुगलक के time को mention किया गया. So the main character is मोहम्मद बिन तुगलक. Fine. Now he wanted to make a new India. ये जो तुगलक है वो एक new India बनाना चाहते थे. And for him it was very difficult. तुगलक changed the capital from Delhi to Daulatabad and from there again to Delhi. तो ये एक बहुत ही important चीज़ है history में, where it is mentioned that तुगलक ने क्या किया था. He changed the capital from, पहले भी Delhi was the capital. तो ये जो तुगलक है he changed the capital from Delhi to Daulatabad and वहाँ से फिर से change करके he came back to Delhi. It is an allegory written on the Nehruvian era which started with ambitious idealism and ended up in disillusionment. The subtitle of the play is Play in 13 Scenes. The subplot shows the intentions of Mohammed bin Tughlaq who wanted to loot people by pretending to be a good ruler. Mohammed bin Tughlaq जो है he pretended ki he was a very good ruler but his main motive was to loot people. He was a looter. Okay, his main motive was to loot people and that's it, and he pretended to be a very good ruler. Similarly, Pandit Jawaharlal Nehru presented to be a very great, you know, he presented to be a great prime minister but inside he always had the intentions to ruin the country. So here we come to the end of this topic, Girish Karnad. काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस राइटर के ऊपर. सो आई थिंक दिस विल बी हेल्पफुल टू यू ऑल, एंड कीप वॉचिंग माई वीडियोज एंड गिव अ लाइक टू इट. जस्ट लाइक माई वीडियो एंड शेयर इट. ओके, हैव फन, टेक केयर, बाय बाय.